ब्रो सॉरी ब्रो, सॉरी, मुझे लगा नहीं था अचानक छींक आ जाएगी। इट्स ओके ब्रो, होता है, टेक इट इजी। छींक तो सबको आती है। तू तो मेरा इतना अच्छा दोस्त है, इतना अच्छा गुड फ्रेंड है मेरा। इट्स ओके एंड ब्लेस यू। अबे भड़वे, मुंह पे हाथ रख के छींकना यार। बक चूते, तूने मेरे को गाली दी, मार अभी तो तेरे पे बलगम वाला छींकता हूँ। अरे क्या किया।